हेलो दोस्तों, आज मैं अपने गांव से करीब 3 किलोमीटर दूर एक गांव में आया हूं। उस गांव का नाम है दिया और इस दिया गांव के अंदर एक बहुत ही बड़ी नदी है। तो आप यहां पे मेरे बैक साइड में देख सकते हो। और अभी 2-3 दिन से हमारे एरिया में काफ़ी ज़ोरों की बारिश हुई और ऐसे बारिश के मौसम में इस नदी, ये जो नदी है इसके अंदर जो पानी होता है वो देखने लायक होता है। नदी अपने उफान के ऊपर होती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस नदी का नज़ारा दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।